असम में ये वाली जहाज की बात कर रहा था, देख ले ये इसके तो 6 मिसाइल लगे हुए हैं, 6-7 मिसाइल। देख रहा है, 7 मिसाइल लगे हुए हैं, 7 मिसाइल। तकरीबन इस दफा 8वीं दफा यह जहाज है, 8वीं दफा फिर आएगा, पता नहीं पागल हो गया आज।